Hello students, this video is for plus one commerce students. In commerce stream, accounts and business study are compulsory subject. I, Seema Sethi, will teach you these both subjects. Today, in this video, we will discuss about the accounts subject, chapter 2, basic accounting terms. Basic accounting terms. In accounts, there are some basic words that are different meaning from journal. Like this, first is capital. In journal meaning, capital is meaning Rajdhani. But in accounts, capital means is the amount invested by the owner in the business. Jo bhi amount ek owner business start karne ke liye business mein invest karta hai, that is known as capital. It can be in the form of cash, goods or any assets. So, capital invested by the owner is known as capital. The assets. Anything which is the property of a business. Business ke paas jo bhi properties hain, like machinery, building, furniture, these are known as assets of any firm. Except these amount due to it from others. यानि अगर business ने किन्हीं लोगों से कुछ money लेनी भी है, that is also included in the assets. There are mainly three types of assets. First is non-current assets. Second is current assets. And third is fictitious assets. Now I will tell you about these three assets. Non-current assets. Non-current assets are those assets which are used for the long term in the business. जो हम business में जो assets हम long time तक use करने के लिए खरीदते हैं, that is known as non-current assets. Like building, if any business has purchased building, then that firm has used the business for 10 years, 20 years, 30 years. So building is a non-current assets. We divide the non-current assets in two categories. First is tangible assets, then second is intangible assets. Tangible assets are those assets which can be seen, like furniture, machinery, building. These are tangible assets. There are some assets which only can be feel. It cannot be seen. Better example is that you know about this computer software. It cannot be seen, but is a assets of any firm. So it is an intangible assets. Besides this, some terms are used in business that goodwill, trademark, patent. These are also known as intangible assets. Goodwill means reputation of any business. This is an intangible assets. And trademark means that logo. Logo of any business is known as a trademark. Then second is current assets. Current assets are those assets which will be used by the firm up to only 1 year, short time period. So current assets are those assets which can be converted into cash within 1 year. Like stock, if any business has stock, कोई भी सामान पड़ा है उसके फॉर्म में, that will be sold maximum in the within 1 year. So stock is a current assets. Bank balance is also known as current assets. Cash is also known as current assets. So these are the examples of current assets. Fictitious assets. Fictitious assets which has no value. These are known as fictitious assets. For example, if firm has any losses of previous year which has not distributed to the partner, to the owner, these are known as fictitious assets, but we will show that losses in the accounts of business as a assets because these have to be distributed in future year. And third one is liabilities. Liabilities means which the firm owns to outsider.
बिजनेस ने बाहर जितने भी लोगों को कोई भी पेमेंट करनी है, दैट इज़ द लायबिलिटी ऑफ एनी बिजनेस। फॉर एग्जांपल, जैसे फर्म ने कहीं से लोन लिया हुआ है तो लोन वापस करना है, सो दैट इज़ द लायबिलिटी ऑफ एनी बिजनेस। क्रेडिटर्स, जिन लोगों से उधार पे उसने सामान खरीदा हुआ है, उन लोगों को पेमेंट करनी है, दैट इज ऑल्सो लायबिलिटी ऑफ द बिजनेस। अनपेड एक्सपेंस, अगर किसी भी उसने अपने एक्सपेंस की पेमेंट अभी तक पेंडिंग है, वो अभी तक पेमेंट नहीं की है, तो दैट इज ऑल्सो इज लायबिलिटी ऑफ एनी बिजनेस। देर आर मेनली टू टाइप्स ऑफ लायबिलिटीज। फर्स्ट इज नॉन करंट लायबिलिटी, जिसकी पेमेंट फर्म ने आफ्टर 1 ईयर करनी होती है। आफ्टर 1 ईयर जितनी भी लायबिलिटीज की पेमेंट करनी है, दैट इज नोन एज नॉन करंट लायबिलिटी। एग्जाम्पल दिस, नॉन लॉन्ग टर्म लोन लिया हुआ है, बैंक से कोई लोन लिया हुआ है 1 साल से ज़्यादा टाइम के लिए। कीप इन माइंड स्टूडेंट्स, 1 साल से ज़्यादा टाइम के लिए अगर कोई लोन लिया हुआ है, दैट इज नोन एज नॉन करंट लायबिलिटी। एंड करंट लायबिलिटी विच हैव टू बी पेड बाय द फर्म विद इन 1 ईयर, 1 साल के अंदर अंदर जो पेमेंट करनी है, दैट इज नोन एज करंट लायबिलिटीज। जैसे शॉर्ट टर्म लोन लिया हुआ है कहीं से, 6 महीने का, 9 मंथ्स का, 1 ईयर का, दैट इज नोन एज करंट लायबिलिटी। एंड क्रेडिटर्स, क्रेडिटर्स आर दोज पर्सन फ्रॉम हुम फर्म हैज परचेज गुड्स ऑन क्रेडिट, उधार पे जिससे सामान खरीदा हुआ है, हमारा जिस भी चीज़ का बिजनेस है, अगर फर्म ने उससे उधार पर सामान खरीदा हुआ है, तो उसकी पेमेंट फर्म को विद इन 1 ईयर करनी पड़ती है। सो क्रेडिटर्स आर ऑल्सो नोन एज करंट लायबिलिटीज। देर इज रिलेशनशिप बिटवीन दीज 3 टर्म्स, कैपिटल, एसेट्स एंड लायबिलिटीज। कैपिटल मीन्स मनी इन्वेस्टेड बाय द ओनर इन द बिजनेस। कोई भी जब ओनर ने बिजनेस स्टार्ट किया तो उसने मनी इन्वेस्ट की, बिकॉज बिना मनी के तो कोई भी बिजनेस नहीं होता, दैट इज नोन एज कैपिटल। फिर उस कैपिटल से उसने क्या किया, एसेट्स खरीदी बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए। लेकिन कई बार क्या होता है कि उस एसेट्स को खरीदने के लिए ओनर के पास पूरी मनी नहीं होती, तो फिर उस ओनर को अपना बिजनेस स्टार्ट करने के लिए क्या लेना पड़ता है, लोन एक्सेट्रा, दैट इज नोन एज लायबिलिटी। सो देर इज रिलेशनशिप बिटवीन इन दीज 3 टर्म्स, दैट ऑल्सो नोन एज अकाउंटिंग इक्वेशन। दैट इक्वेशन इज एसेट्स इज इक्वल टू, यानी जितनी भी बिजनेस में हमने एसेट्स खरीदी हैं, वो मनी कहाँ से आई, या तो वो ओनर ने लगाई कैपिटल प्लस, या फिर हमने उसे बाहर से लोन लिया। सो अकाउंटिंग इक्वेशन इज एसेट्स इज इक्वल टू लायबिलिटी प्लस कैपिटल। यस स्टूडेंट्स, आई एम एक्सप्लेनिंग अगेन फिक्टिशियस एसेट्स। फिक्टिशियस एसेट्स मतलब जिसकी कोई वैल्यू ना हो, वो सिर्फ एक नाम की ही एक एसेट्स होती हैं, तो फिर उसको हम एसेट्स क्यों बोलते हैं? बिकॉज दीज एसेट्स आर द लॉसेस ऑफ प्रीवियस ईयर that any firm has to recovered from owner. ये जो losses की amount है, उन्हें owner से लेनी है। Owner is also outsider for the firm, for the business. Keeping this thing in mind that owner is separate and firm is separate. अगर फर्म ने ओनर से लॉस की कोई भी अमाउंट, प्रीवियस ईयर के लॉसेस जो अभी तक ओनर से रिकवर नहीं किए हैं, क्योंकि फर्म का चाहे वो प्रॉफिट हो चाहे वो लॉस हो, प्रॉफिट ओनर को देना होता है और लॉस ओनर से रिकवर करना होता है, तो अगर कोई प्रीवियस ईयर के लॉसेस की रिकवरी अभी तक ओनर से नहीं हुई है, तो दैट इज़ नोन एज फिक्टिशियस एसेट्स। इसमें एग्जांपल में अगर हम फिक्टिशियस एसेट्स के एग्जांपल लें, दैट इज़ नोन एज
लॉसेस प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, बैलेंस लॉस बैलेंस ऑफ प्रीवियस ईयर एंड एनी एक्सपेंडिचर दैट वी हैव पेड फॉर मोर देन 1 ईयर, लाइक 5 ईयर्स और 10 ईयर्स. मान लो किसी भी फर्म ने जो बिजनेस स्टार्ट किया, तो एक्सपेंडिचर की जो पेमेंट की, एडवर्टीजमेंट के एक्सपेंडिचर की जो पेमेंट की है, वो फर्स्ट ईयर में बहुत ज़्यादा होती है. बट इसका जो बेनिफिट है वो फर्म को काफ़ी ईयर्स तक मिलता है. तो अगर फर्म अपने स्टार्टिंग के ईयर्स में ही वो सारा लॉस जो है वो रिकवर करेगी, तो फर्म को स्टार्टिंग ईयर्स में बहुत सारा लॉस हो जाएगा. इसलिए वो जो लॉस है जिसका बेनिफिट आने वाले कई सालों में मिलेगा, फर्म उस लॉस को भी उतने ही ईयर्स में डिवाइड कर देती है. जब तक वो पूरा लॉस कवर नहीं हो जाता बिजनेस से, तब तक उसे हम फिक्टिशियस एसेट्स के नाम से ही फर्म की बुक्स में रिकॉर्ड करते हैं. नेक्स्ट टर्म इज ड्रॉइंग. ड्रॉइंग क्या होती है? द नेक्स्ट टर्म इज ड्रॉइंग. ड्रॉइंग मीन्स एनी कैश और गुड्स विड्रॉन बाय ओनर फॉर पर्सनल यूज. अगर ओनर ने अपने पर्सनल यूज के लिए बिजनेस से कोई भी कैश विड्रॉ किया है या गुड्स विड्रॉ की हैं, दैट इज नॉट द पर्सनल प्रॉपर्टी ऑफ द ओनर. वो फर्म की प्रॉपर्टी है, ओनर की प्रॉपर्टी नहीं है. ओनर अगर फर्म से अपने पर्सनल यूज के लिए कोई भी कैश विड्रॉ करता है या गुड्स विड्रॉ करता है, दैट इज नोन एज ड्रॉइंग. नेक्स्ट इज गुड्स. हर फर्म का किसी ना किसी चीज का बिजनेस होता है. जैसे क्लॉथ एम्पोरियम का बिजनेस, वो क्या सेल करते हैं? क्लॉथ सेल करते हैं. कोई भी फर्नीचर एम्पोरियम है, कोई भी फर्नीचर का शोरूम है, तो वो फर्नीचर सेल करते हैं. तो जिस भी चीज को वो सेल करते हैं, दैट इज नोन एज गुड्स फॉर दैट फर्म. गुड्स आर दोज थिंग्स इन विच एनी बिजनेस डील. अंडरस्टैंड? अगर मान लो किसी भी उसमें फर्नीचर के शोरूम में मान लो कोई भी फर्नीचर पड़ा है, तो वो उसके लिए गुड्स है. इसके अलावा अगर कोई भी फर्नीचर ऐसा पड़ा है जिसको वो खुद अपने यूज में ले रही है, अपने कस्टमर को बिठाने के लिए या अपने अकाउंटेंट के लिए कोई टेबल यूज कर रही है, दैट इज नॉट नोन एज गुड्स. उसको हम गुड्स नहीं बोलेंगे. दीज आर द एसेट्स फॉर दैट बिजनेस. ऐसे ही किसी क्लोथ एम्पोरियम पे जो फर्नीचर पड़ा है वो उसके लिए एसेट्स है, और जो भी जितने भी क्लोथ्स का मटेरियल पड़ा है वो उस क्लोथ एम्पोरियम के लिए गुड्स कहलाएगा. ओके, नाउ परचेजेस. परचेजेस वर्ड इज यूज फॉर द परचेज ऑफ ओनली गुड्स. अगर कोई फर्म गुड्स परचेज करती है, तो उसके लिए हम परचेजेस टर्म यूज करेंगे. लेकिन अगर कोई फर्म कोई एसेट्स परचेज करती है अपने बिजनेस में यूज करने के लिए, उसके लिए हम परचेजेस टर्म यूज नहीं करेंगे. उसके लिए हम एसेट्स अकाउंट ही यूज करेंगे. परचेजेस कैन बी कैश और क्रेडिट, यानी हम उसी टाइम कैश पेमेंट कर दें, दैट इज नोन एज कैश परचेजेस. अगर हम उधार पर खरीदते हैं कोई भी गुड्स कि हम बाद में अपने सप्लायर को पेमेंट कर देंगे, दैट इज नोन एज क्रेडिट परचेज. नेक्स्ट टर्म इज परचेज रिटर्न. कई बार क्या होता है कि फर्म किसी भी रीजन से, मान लो जो गुड्स आई हैं वो सैंपल के अकॉर्डिंग नहीं आई, या कुछ डिस्ट्रॉय गुड्स आई हैं, या उसकी जो बिलिंग है वो जो डिसाइड हुई थी उस अकॉर्डिंग नहीं की गई थी, तो फर्म क्या कर सकती है? वो गुड्स जो है वो अपने सप्लायर को रिटर्न कर सकती है. तो दैट इज नोन एज अ परचेज रिटर्न. रिटर्न परचेज रिटर्न के लिए हम एक और टर्म यूज कर सकते हैं, रिटर्न आउटवर्ड. नेक्स्ट इज सेल. सेल्स मींस ट्रांसफर ऑफ द ओनरशिप ऑफ गुड्स फॉर ए प्राइस.
अगर कोई फर्म किसी प्राइस के बदले में, यानी फ्री में नहीं, किसी पेमेंट के बदले में जब वो अपनी गुड्स को किसी पर्सन को ट्रांसफ़र करती है, उसकी ओनरशिप यानी बेचती है, फॉर दैट ट्रांजेक्शन सेल्स अकाउंट इज यूज। अगर हम अपनी कोई पुरानी एसेट्स सेल कर देते हैं, उसके लिए हम सेल्स वर्ड यूज नहीं करेंगे, दैट विल बी ट्रांसफर टू द दैट एसेट्स अकाउंट। लेकिन अगर हम गुड्स सेल कर रहे हैं, जिस चीज़ का हमारा बिजनेस है, हम वो सेल कर रहे हैं, कपड़े का बिजनेस है, हम कपड़ा सेल कर रहे हैं, फर्नीचर का बिजनेस है, हम फर्नीचर सेल कर रहे हैं, दैट इज नोन एज सेल्स। इट कैन बी ऑल्सो कैश और क्रेडिट, सेम लाइक दिस सेल रिटर्न। अगर कस्टमर किसी भी रीजन से, व्हेन कस्टमर मे बी रिटर्न द गुड्स बिकॉज ऑफ एनी रीजंस, लाइक that is not according to the sample, for which reason we have returned the goods, the customer can also return to us, that is known as a sales return. The another name of sale return is return inward. The next term is stock. अब customer ने, कोई जरूरी नहीं है कि हमने जैसे ही goods खरीदी वो उसी time sale हो जाएंगी, दिस इज नॉट हैपन इन द बिजनेस। हम गुड्स खरीदते हैं, कोई भी बिजनेस मैन गुड्स खरीदता है तो उसको सेल में कन्वर्ट करने में उसे 1 ईयर लग जाता है। तो जब तक वो गुड्स जो हैं वो पड़ी रहती हैं गोडाउन में, दैट इज नोन एज स्टॉक, विच आर लेइंग अनसोल्ड एट द एंड ऑफ अकाउंटिंग पीरियड। साल के एंड में हम काउंट करते हैं कि हमारे पास कितनी अनसोल्ड गुड्स बची हैं, दैट इज नोन एज स्टॉक। दिस कैन बी टू टाइप, ओपनिंग स्टॉक एंड क्लोजिंग स्टॉक। एट द एंड ऑफ अकाउंटिंग ईयर अनसोल्ड गुड्स आर नोन एज क्लोजिंग स्टॉक, एंड दैट क्लोजिंग स्टॉक इज ओपनिंग फॉर द नेक्स्ट ईयर, दैट इज नोन एज ओपनिंग स्टॉक। इन स्टार्टिंग ऑफ द ईयर विच वी हैव अनसोल्ड गुड्स, दैट इज नोन एज opening stock. Next term is debtor. B is silent here. Debtor, not debtor. This is debtor. Debtor, जब अभी मैंने आपको बताया कि that sale can be on cash or credit. तो अगर firm ने कोई भी goods जो है वो credit पर sale की हैं, तो उस person से firm ने payment लेनी है. So those person to whom goods are sold on credit and payment has not been received from them till now, तब तक वो person जो है हमारा debtor की list में उसका नाम रहेगा, that person is known as debtor. इसी से related, debtor से related एक और term होती है, bill receivable. कई बार क्या होता है कि हम उस डेटर से बिल्स ऑफ एक्सचेंज पे एक्सेप्ट करवा लेते हैं कि वो हमें 2 या 3 महीने बाद जो है वो पेमेंट कर देगा. तो अगर वो पर्सन जो है वो डेटर हमारा इस बिल्स ऑफ एक्सचेंज को एक्सेप्ट कर लेता है, बिल्स ऑफ एक्सचेंज मतलब जिसको हम आगे किसी और को ट्रांसफ़र कर सकते हैं, यानी उस पर्सन ने, उस डेटर ने हमें लिख के दिया कि वो हमें 2 months or 3 months के बाद पेमेंट कर देगा, वही सेम बिल्स ऑफ एक्सचेंज अगर हमने आगे किसी को पेमेंट करनी है तो हम उसे ट्रांसफर कर सकते हैं. सो दैट बिल्स ऑफ एक्सचेंज इज नोन एज बिल रिसीवेबल फॉर द फर्म, बिकॉज फर्म हैज टू रिसीव मनी इन एक्सचेंज ऑफ दैट बिल. कलेक्टिवली डेटर्स एंड बिल रिसीवेबल आर known as trade receivable. So students, I hope you understand these terms. Accounts is a practical subject, so you have to maintain a separate register for accounts. So your today homework is learn these terms and make the notes of accounts in separate notebook. Thanks.